हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल रिव्यू नेशन। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूँ होंडा CB350 RS का HEV एडिशन का एग्जॉस्ट साउंड। इसमें आपको सिंगल सिलेंडर 350 सीसी का इंजन मिल जाता है, जिसमें से आपको बहुत ही ज़्यादा बेस के साथ इंजन साउंड जो है वो मिल जाता है। आप लोग हेडफोन पहन के ज़रूर से ज़रूर सुन लेना।